نہیں. اب ایک شعر پڑھ کر قاری مزمل حیات تک پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں, اجازت دے رہے ہیں؟ لیکن انشاءاللہ بول کر سننا پڑے گا. چار مصرے لگاتا ہوں, یہیں سے مجھے اندازہ لگ جائے گا. اور ریحان بھائی انشاءاللہ آپ بھی سنیے گا, اور جو شعر آپ سنا رہے تھے مجھے وہ کیا کہتے ہیں کہ اسکوٹی والا, وہ ہمارے مزمل صاحب کو سینڈ کر دیجیے گا انشاءاللہ. میں پڑھتا ہوں, آپ حضرات اجازت دے رہے ہیں؟ شعر دیکھے, اسٹیج سے بھی توجہ چاہتا ہوں, چاہتا ہوں ادھر. اور جو ہمارے علماء کرام ہے, میں کسی کو پہچان نہیں پا رہا ہوں, جو مساجد سے, مکاتب سے, خانقاہوں سے جڑے ہوئے ہیں, ان سے میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کی جگہ نیچے نہیں اوپر ہے, آپ قریب میں آ جائیں گے تو آپ کی زیارت مجھے نصیب ہو جائے گی اور میں ثواب کا مستحق ہو جاؤں گا. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں جو بھی علماء کرام ہیں اسٹیج تک آ جائے. شعر دیکھیں حضرات, کہ درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, قسم خدا کی, درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے. اب یہ جیو کے زمانے میں آپ مس کال کر رہے ہیں, پورا کال کرو ہمارے یار پیچھے سے, ہاں لگے تھوڑا سا اچھا بولے, وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں, جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں. جناب اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں, تو تھوڑا بولیں آپ. شعر دیکھیں, کہ درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے, غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے. ارے عجب ہے عشق, جو بیمار اٹھ نہیں سکتا وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے. عجب ہے عشق, جو بیمار اٹھ نہیں سکتا وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے. ایک شعر اور داغ دو, داغ دو. اچھا ماشاءاللہ, تب لیجئے ایک شعر اور سن لیجئے, کہ کس کی مجال میرے نبی کی مثال دے. واہ, کس کی مجال میرے نبی کی, کس کی مجال میرے نبی کی مثال دے. پچھم سے آج بھی کوئی سورج نکال دے. ماشاءاللہ, ادھر بالکل آپ خاموش بیٹھے دوست, تھوڑا ساتھ دو تب کوئی شاعر پڑھ پائے گا. ان کے دیکھیے میرا کوئی معاملہ نہیں, میں آ گیا ہوں, چند لقمے دانے کھایا ہوں, اب وہ حلال ہو ہی چکا ہے شاید, میں یہ سمجھتا ہوں میرا لفافہ بھی جائز ہو جائے گا. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کو آگاہ کر دوں کہ اس شاعر کو جو انجیکشن میں لگا رہا ہوں, گرم کر رہا ہوں, آپ جب سبحان اللہ الحمدللہ کہیں گے تو یہ بہترین مٹیریل نکالیں گے اور اچھے شعر آپ کو سنائیں گے. اگر آپ خاموشی سے رہیں تو وہ جیسے تیسے سنا دیں گے اور یہی منڈی یہ کہیں اور لگا لیں گے. اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ تک اچھا کلام پہنچے. آپ اچھا سننا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ تو میں آپ کے لیے, میں یہ کہا جاتا ہے یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھائیں, کچھ تم قدم بڑھاؤ کچھ ہم قدم بڑھائیں. پیار جب ایک طرف ہو تو سزا دیتا ہے, دونوں طرف ہو تب مزہ دیتا ہے. تو تنہا مجاہد حسنین حبیبی نہ بولے, آپ بھی بولے تھوڑا سا. کس کی مجال میرے نبی کی مثال دے, پچھم سے آج بھی کوئی سورج نکال دے. ارے بک جائے جھوپڑی مجھے منظور ہے خدا, لیکن مدینہ جانے کا راستہ نکال دے. بک جائے جھوپڑی مجھے منظور ہے خدا, لیکن مدینہ جانے کا راستہ نکال دے. کس کی مجال میرے نبی کی مثال دے, پچھم سے آج بھی کوئی سورج نکال دے. آئیے میرے دوستوں, ملک ہندوستان کے اس لہجے تک پہنچ رہا ہوں جسے دنیا اس وقت قاری مزمل حیات کے نام سے یاد کرتی ہے. میں اس وقت ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنی نعتیہ شاعری سے ہم سامعین کو نوازے. اس شعر کے ساتھ, کہ میں نے تمہیں آواز دی ہے بڑے ہی ناز کے ساتھ, ارے تم بھی آواز ملا دو میری آواز کے ساتھ. صدر باوقار, ناظم جلسہ, آج کے معتبر ڈائز پہ تشریف فرما معتبر علماء کرام, حضرات سامعین نظام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
मैंने बड़ी मोहब्बत से आपको सलाम किया है, चंदा वंदा आपसे नहीं मांगा है मैंने। कितनी खामोशी के साथ आप बैठे हैं। मैंने नहीं, असल में आजकल रमजान में लोग देना कम कर दिए हैं, इसलिए मौलाना को बीच में भी सफर करना पड़ता है। जी नहीं, मेरे जेब में रसीद नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त। हजरत आपके हुजूर मैंने सलाम अर्ज किया था, उसी मोहब्बत के साथ आप जवाब दे दे। मुझे लगे कि मैं जिंदों के बीच खड़ा हूं, मुझे एहसास होनी चाहिए, इसलिए फिर मैं आपके हुजूर सलाम अर्ज करता हूं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जब आप इस बाबरकत महफिल के अंदर बैठे हैं, इस नूरानी महफिल के अंदर बैठे हैं, तो बस यूं ही खामोश ना रहें, आप कुछ बोलें, कुछ लगे कि आप इस मजलिस के अंदर बैठे हैं। मैं पढ़ूं तो आपको ये एहसास होगा कि सामने कोई शायर पढ़ रहा है, मगर हमें भी ये एहसास हो कि सामने ये जो हमारे सामने ये जो अच्छे सच्चे सामईन बैठे हैं ये मुझे सुन रहे हैं, मुझे ये भी एहसास होनी चाहिए। आइए बिला किसी तमहीद के मैं अपने शेरी सफ़र का यहाँ से आगाज करना चाहता हूँ। एक मतला और एक शेर सबसे पहले आपकी समातों के हवाले करना चाहता हूँ, बस यहीं से थोड़ा सा माहौल बना दीजिएगा। अब एक वादा आप मुझसे कर लें कि बोल करके सुनेंगे या खामोश रह करके सुनेंगे। कुर्सी वाले आप बोलिए, बोल करके सुनेंगे या खामोश रह करके। अच्छा, तो आप अपने वादे पे कायम रहिएगा। देखना है मुझे कि आप अपने वादे पे कितने देर तक कायम रहते हैं। ऑपरेटर साहब, माइक बहुत खूब चल रहा है आपका। ऑपरेटर साहब, तवज्जो इधर आपकी थोड़ी मिल जाए मुझे। इसका बेस थोड़ा सा बंद कर दीजिए। जी बंद कर दीजिए, बेस बंद करना है। अच्छा, बंद कर दिए मैं, तो थोड़ा खोल दीजिए बेस। जी बेस थोड़ा खोलिए इसका। जी हेलो हेलो, और थोड़ा खोलिए बेस इसका। हेलो हेलो, और आवाज और बढ़ाइए मास्टर इसका, खोलिए और वॉल्यूम थोड़ा दीजिए और इको थोड़ा और डाल दीजिए। हेलो। आइए हजरात, बस अब छेड़िएगा मत, यहीं रहने दीजिएगा माइक को। मैं यहां से एक मतला और एक शेर हाजिर करता हूं, बस आपकी यहीं से दुआएं मुझ तक पहुंचनी चाहिए। थोड़ा सा माहौल आप देंगे इंशाल्लाह, ये भी बोलेंगे। हाजिर करता दिल भाई, मतला पढ़ता हूं, मुलायजा कर ले। के तसव्वुर में तसव्वुर में तसव्वुर में के तसव्वुर में मैं रहमत का खजीना देख लेता हूँ। के तसव्वुर में मैं रहमत का खजीना देख लेता हूँ। तसव्वुर में मैं रहमत का खजीना देख लेता हूँ। तसव्वुर में मैं रहमत का खजीना देख लेता हूँ। तसव्वुर में मैं रहमत का खजीना देख लेता हूँ। मैं आंखें बंद करता हूँ मदीना देख लेता बहुत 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 शुक्रिया, आपकी दुआएं मिली। सामने के लोगों ने बहुत ही जिंदा दिली के साथ सुना, बस आपकी भी थोड़ी सी बेदारी, पीछे जो लोग बैठे हैं आपकी भी दुआएं मिलेगी इंशाल्लाह, और मजा आएगा सुनने में। फिर से मतलब पढ़ता हूं, मुलायजा कर ले। एक मतलब कहने लगा कि सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। छोड़ सकता है मदीने की गली दे दो तो जन्नत छोड़ सकता है।
کہ تصور میں رحمت کا خزینہ دے کے لیتا ہوں، تصور میں رحمت کا خزینہ دے کے لیتا ہوں، میں آنکھیں بند کرتا ہوں ارے مدینہ دے کے لیتا ہوں، کرتا ہوں مدینہ دے کے لیتا ہوں۔ اب یہ آنے والا شعر میرے محترم سے پڑھتا ہوں، بطور خاص آپ کی شرکت دعائیں چاہتا ہوں، ملاحظہ کر لیں کہ میں آنکھیں بند کرتا ہوں مدینہ دے کے لیتا ہوں، کہ کوئی گمراہ کرنے کی جو کوشش مجھے کو کرتا ہے، کہ کوئی گمراہ کرنے کی جو کوشش مجھے کو کرتا ہے، کوئی گمراہ کرنے کی جو کوشش مجھے تو کرتا ہے، ارے رسول اللہ کا پیارا قرینہ دے کے لیتا، پیارا قرینہ دے کے لیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ کی محبتیں آپ کی دعائیں ملی۔ حاضر کرتا ہوں یہاں سے ایک مطلع کو شعر، بھائی بیس کو کھولو نظر۔ میں یہاں سے ایک مطلع اور کچھ شعر نعت پاک حاضر کر رہا ہوں، حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لے، مطلع پڑھتا ہوں یہاں سے، سنیں دوستو، شرکت چاہوں گا۔ ایک مطلع کہنے لگا کہ سبحان اللہ، کہ میری قسمت ہے، کہ میری قسمت ہے کبلندی پہ ستارہ ہوگا، کہ میری قسمت ہے کبلندی پہ ستارہ ہوگا، میری قسمت ہے کبلندی پہ ستارہ ہوگا، میری قسمت ہے کبلندی پہ ستارہ ہوگا، کہ میری قسمت کا مت کبلندی پہ ستارہ ہوگا، ارے جس گھڑی گمے بد خزرا کا نظارہ ہوگا، بد خزرا کا نظارہ ہوگا، کہ میری قسمت کبلندی پہ ستارہ ہوگا، ارے جس گھڑی کو میں بد خزرا کا نظارہ ہوگا، کہ جس گھڑی کو میں بد خزرا کا نظارہ ہوگا۔ بہت اچھا آپ نے سنا، آپ نے اپنی محبتیں پیش کی۔ یہاں سے ایک اب شعر پڑھتا ہوں بطور خاص، اور بہت ہی پیارا شعر، انشاءاللہ جو نہیں بولے ہیں وہ بھی شعر چاہتے ہوئے ملاحظہ فرما لے، کہ جس گھڑی گم بد خزرا کا نظارہ ہوگا، کہ امتی کہ امتی امتی کہ امتی آپ کا ہو
और जहन न में शरीकों के उम्मती ही आप कहो और जहन न में जले के उम्मती आप का आप कहो और जहन्नमे में जले अरे मेरे सरकार को हर किसे ना गवारा होगा बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, बहुत बहुत शुक्रिया आपने मोहब्बतों से नवाजा के उम्मती आप कहो और जहन्नम में जले के उम्मती आप आप कहो और जहन्नमे में जले अरे मेरे सरकार को हर किसे न गवारा होगा कि मेरे सरकार को हर किसे न गवारा होगा और के पेशे रब सजदे में सर अपना काटाया जिसने चाहता हूं के पेशे रब सजदे में सर अपना काटाया जिसने पेशे रब सजे ते में सर अपे न कटा या जिसने के पेशे रब सजे दे के पेशे रब सजे ते में सर अपे न कटाया जिसने अरे फातिमा सगे रखा बोरा चे दुलारा होगा रखा बोरा चे दुलारा होगा फातिमा सगे रखा बोरा चे दुलारा होगा एक मतला और कुछ शेर और एक खूबसूरत नाते पाक के पढ़ता हूं दिल भाई बहुत नई नाते पाक पढ़ता हूं मुलायजा कर जी जी पढ़ता हूं जी वो मेरे ध्यान से निकल रहा था याद दिला जी हाजिर करता हूं मुलायजा कर ले के जिस घड़ी गुमी बदे खजरा का नजारा होगा के फातिमा जहे रका हसने का जो दुश्मन है चाहता हूं मुलायजा कर ले के फातिमा जहे रका हसने का जो दुश्मन है फातिमा सहे रखा हसने का जो दुश्मन है के फातिमा सगेरा के फातिमा सगे रखा हसने जो तुझे मन है अरे वो नबी का ना हमारा ना तुम्हारा होगा
ना हमारा ना तुम्हारा होगा, के जिस घड़ी गुमे बदे खजरा का नजारा होगा। एक मतला दो तीन शेर और ना दे पाक एक मरता पूरा मजमा बेदारी के साथ दुरूदे पाक पढ़ लें। पढ़ें अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद नबीयल उम्मी वाला अलैहि वसल्लम तस्लीमा। एक खूबसूरत सा नाते पाक के कुछ शेर और पढ़ता हूं इंशाल्लाह, फिर जब उसके बाद आऊंगा तो और भरपूर जिस तरह की शेर आप सुनेंगे वैसा सुनाऊंगा, मगर आगाज से कुछ नाते पाक का जी आइए नाते पाक तो मैं हाजिर करता हूं एक मतला और दो तीन शेर, फिर उसके बाद वो नाते पाक। दिल भाई की मोहब्बतें मुझे मिल रही हैं, मेरे बड़े भाई अपनी मोहब्बतों से नवाज रहे, चाहता हूं बहुत अच्छी नाते पाक का मतलब पढ़ता हूं, मुलाजा कर ले। के जो भी के जो भी सरकार की के जो भी सरकार की सुन्नत में ढला होता है। इस नाते पाक को दिल से सुनिएगा, दिल का दरवाजा खोलिए और इस नाते पाक का मतलब के जो भी सरकार की सुन्नत में ढला होता है, जो भी सरकार की के जो भी अरे बस वही आशिके महबूबे खुदा होता है, आशिके महबूबे खुदा होता है, जो भी सरकार की। अब ये एक शेर बहुत ही प्यारा, ये शेर आलमी शोहरत याफ्ता शायर जनाब मेरे बड़े भाई दिल खराबादी साहब, बहुत ही प्यारा, आपके हवाले से ये शेर मैं पढ़ता हूं, बता रहे फरमा ले। के बस वही आशिके महबूबे खुदा होता है, बस वही आशिके के आपके दर पे के आपके दर पे उजालों का भिखारी बन गए। कर ले के आपके दर पे उजालों का भिखारी बन कर आपके दर पे के आपके दर पे उजालों का भिखारी बने कर अरे सर झुका ए हुए सूरज भी खड़ा होता है, हुए के सर झुका ए हुए सूरज भी खड़ा बस वही आशिके। अब ये शेर मेरे मोहतरम उलमाए किराम के हवाले से हाजिर करता हूं बतौर खास शिरकत चाहते हैं, लहजा फरमा ले। के बस वही आशिके
महबूबे खुदा होता है बस वही आशिके। हिफाजत कीजिएगा इस शेर की। एक मतलब लहक के कहना सुभान अल्लाह, बता रहे कि ना ही दुनिया की, कि ना ही दुनिया की मोहब्बत ना शहनशाही में, ना ही दुनिया की, कि ना ही दुनिया की मोहब्बत ना शहनशाही में। अरे जो मोहम्मद की गुलामी में मजा होता है, गुलामी में मजा होता है, जो मोहम्मद की। और आखिरी शेर इस कलाम का, और बहुत ही खूबसूरत शेर, आपने वो मुहावरा सुना होगा दूध का धुला, मैंने उसे काफिले में बंद करने की कोशिश की है। मुलाहिज़ा करें कि बस वही आशिके महबूबे खुदा होता है बस वही आशिके। हिफाजत कीजिएगा दिल की गहराइयों से शेर को सुनिएगा। बतौर खास के आपके, के आपके दर पे तो के आपके दर पे तो जाता है गुनहगार मगर, के आपके दर पे तो जाता है गुनहगार मगर, आपके दर पे तो, के आपके दर पे तो जाता है गुनहगार मगर, अरे लौट कर आता है, अरे लौट कर आता है तो दूध धुला होता है। के लौट कर आता है तो दूध धुला होता है बस वही आशिके। अब आइए हजरात, जिसका हुक्म हुआ वो नाते पाक हाजिर करके मैं अपनी जगह लेता हूं, मैं मतला पढ़ता हूं। अब यहां से थोड़ी सी जिम्मेदारी और आपकी बढ़ जाएगी, थोड़ी सी मेहनत और आपको करनी पड़ेगी। करेंगे इंशाल्लाह, करेंगे इंशाल्लाह। कह दे लहक के सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से कह सुभान अल्लाह। के मुस्तफा, के मुस्तफा, के मुस्तफा, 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 के मुस्तफा, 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 के मुस्तफा, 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 मुस्तफा। नहीं हो रहा है।
काम नहीं हो चलेगा ऐसे, सिर्फ तन्हा मुजम्मिल ही पढ़ेगा। अभी मेरे बड़े भाई दिल खैराबादी साहब को आना है, थोड़ा सा माहौल बनाए ताकि वो आए तो मुझे भी मजा आए पढ़ने में, लगे कि एक माहौल साजगार हो गया है पढ़ने के लिए। जी थोड़ा माहौल बनाए आप, मैं जब तक आप एक एक शख्स की जबान पे ये नहीं आ जाएगा मैं आगे नहीं बढ़ने वाला हूं। अगर आगे आपको सुनना है तो आपको बोलना पड़ेगा। मैं पढ़ता हूं, मुलायजा कर ले। के मुस्तफा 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 के मुस्तफा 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 शिरकत चाहूंगा। आप लोगों की जिम्मेदारी है, जो बाएं हाथ में खड़े हैं आप लोग दाएं हाथ में खड़े हैं, आप लोगों की जिम्मेदारी है कि आप भी बोले। कह दीजिए एक मर्तबा पूरा मजमा लेके के सुभान अल्लाह। के मुस्तफा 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 के मर्तबा क्या है खैरुल अनाम के मर्तबा क्या है खैरुल अनाम आपका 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 बस खुदा जानता है मकाम आपका मुस्तफा मुस्तफा के मुस्तफा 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 मुस्तफा। जब मैंने इस पाक नाम को बाबरकत नाम को मैंने जब कागज पे लिखा तो वो कागज अपने आप को क्या समझने लगता है। मैं शेर पढ़ता हूँ, बतौर खास दुआएं चाहते हुए मुलायजा फरमा ले। के मुस्तफा के मुस्तफा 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 के अर्शे आजम वो खुद को समझे के अर्शे आजम वो खुद को समझने लगा हाँ समझने लगा अर्शे आजम खुद को समझने लगा हाँ समझने लगा अर्शे आजम खुद को समझने लगा हाँ समझने लगा अर्शे आजम खुद को समझने लगा अर्शे आजम खुद को समझने लगा मैंने कागज पे लिखा था नाम आपका मुस्तफा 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 के बंदे मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी शिरकत चाहता हूं। के बंदे मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी चुप नहीं रह सकी बंद मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी चुप नहीं रह सकी बंद मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी चुप नहीं रह सकी बंद मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी बंद मुट्ठी में भी चुप नहीं रह सकी कंकरी ने सोना जब कलाम आपका मुस्तफा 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 मुस्तफा
मुस्तफा मुस्तफा। आखिरी शेर पढ़ता हूं इसी मोहब्बतों के साथ, इसी दुआओं के साथ आप रुख्सत कीजिएगा। हाजिर करता हूं मुलायजा फरमाले के मुस्तफा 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 के उसको मोमिन का दिल के उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं के उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं या मदीना कहूं के उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं या मदीना कहूं के उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं या मदीना कहूं उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं या मदीना कहूं उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं उसको मोमिन का दिल या मदीना कहूं जिस नगर में है आका का यामा पे का मुस्तफा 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 मुस्तफा। पढ़कर नबी की नात मुकद्दर जगा लिया, खुल्दे बरी में जाने का रास्ता बना लिया, और काफिर ने पढ़ लिया तो ताज्जुब की बात क्या, आका ने कंकरों से भी कलमा पढ़ा लिया। काफिर ने पढ़ लिया तो ताज्जुब की बात क्या, आका ने कंकरों से भी कलमा पढ़ा लिया। कारी मुजम्मिल हयात साहब जब शेर पढ़ रहे थे, कसम खुदा की कह रहा हूं, आप सुन भी रहे थे, सर धुन भी रहे थे, और आप समझ में आया कि आप बाद में माशाल्लाह थोड़ी देर में गर्म होते हैं। यहाँ के लोग जल्दी गर्म नहीं होते, हो जाते तो फिर ठंडा भी नहीं होते। ये अच्छी तरह से मुझे आप पता चल गया।